इसरो ने लॉन्च व्हीकल मार्क 3 रॉकेट के थ्रू लार्जेस्ट कम्युनिकेशन कमर्शियल सैटेलाइट को लॉन्च किया है। इसरो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने अपना ब्लू ब्लड ब्लॉक 2 सैटेलाइट जो लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर घूमता है उसको लॉन्च किया है वेडनेसडे के दिन। ठीक है, LVM-3 के थ्रू। LVM-3 क्या है? एक रॉकेट है। LVM-3 एक रॉकेट है। ठीक है, उसके थ्रू है ना ये वाला जो सैटेलाइट है लॉन्च किया, ब्लू ब्लड ब्लॉक 2 लॉन्च किया गया है बेसिकली। ठीक है, ये जो सैटेलाइट है 100 kg के सैटेलाइट्स है। ठीक है, और इसरो ने ना ये चीज़ सक्सेसफुल अकम्प्लिश कर दी है। ये कहाँ पे हुआ है? श्री हरिकोटा में हुआ है 8:55 AM, 15 मिनट बाद। ठीक है, ये सैटेलाइट आ गए थे ऑर्बिट के अंदर। यही।